दोस्तों महिंद्रा सुपरो BS6 है। इसमें DEF एरर नो स्टार 310 किलोमीटर लिख रहा है और इसको हमने स्कैन किया है तो यही फॉल्ट कोड आ रहा है P20D00। देखिए DEF एरर नो स्टार 310 किलोमीटर। चेक लाइट भी इसका आ रहा है। स्कैनर लगाए हुए हैं, इसको हम चेक किए हैं। जो यूरिया क्वांटिटी बताता है इसका कपलर है। उसका कपलर का एक वायरिंग टूटा हुआ था जो हम देखिए वो जोड़े हैं। देखिए वो जोड़ दिए हैं। अब इस कपलर को लगा के और चेक करेंगे कि वो मेरा फॉल्ट कोड हिस्ट्री में हुआ या नहीं। मैं